जोगली दूसरे शहर के बादल को रस्सी से बांध के ले आता है और अपने शहर में बारिश करवाता है, क्योंकि शहर पूरी तरह से सूख चुका था, इसलिए पूरे शहर में नदी भी बना देता है। बाप रे! जोगली बहुत ताकतवर है, ये बड़े से बड़े तूफान को रस्सी से बांध कर काबू कर लेता है और तूफान पर बैठ के बीड़ी बनाता है और साला बिजली से उसमें आग लगाता है। बड़े खतरनाक लोग हैं। फिर तूफान को पिस्तौल से डरा डरा कर भगा देता है। दरअसल जोगली का पालन पोषण भेड़ियों ने ही किया था और दूसरे जानवर के साथ मिलकर खेल कूद करता था। जोगली खरगोश से भी तेज फुदकता था। ये अजगर जोगली को, बेचारा अजगर तो इल्ली बन के भाग जाता है। जोगली हड्डी चबा रहा था। तभी 3 भेड़िए भी हड्डी चबाने आते हैं, लेकिन जोगली, इस घोड़े को गिद्ध ने चारों ओर से घेर लिया था। तभी जोगली ऊपर से देख लेता है। फिर घोड़े और जोगली में दोस्ती हो जाती है।